दोस्तों अगर आपके फ़ोन में भी साउंड की प्रॉब्लम आती है, वॉइस नहीं आ रही है, फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है, काफ़ी सारी दिक्कत आ रही है, तो उन सारे प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व आउट करना है वही मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को प्लीज़ एंड तक ध्यान से देखना। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सनी और आप देख रहे हैं टेक्निकल साइड चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस सेटिंग आप फ़ोन में अगर साउंड प्रॉब्लम आ रही है, फ़ोन में अगर आवाज़ नहीं आ रही है, तो उस सेटिंग को आपको कैसे सेट करना है, कैसे चेक करना है और कैसे इनेबल करना है। उसके लिए सबसे पहले जैसे आप फ़ोन की मेन स्क्रीन पर आओगे, यहाँ पे सबसे ऊपर से नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आना है और यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन में चले जाना है। सेटिंग वाले ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। आपको इसी वाले ऑप्शन में जाना है क्योंकि सारी सेटिंग इसी वाले ऑप्शन में होगी। तो जैसे ही मैं इस वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ तो हमारे पास देखिए सबसे ऊपर मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम और अलार्म वॉल्यूम। तो आप एक बार चेक कर लेना मीडिया वॉल्यूम आपका कट तो नहीं है। हो सकता है ऐसा मीडिया वॉल्यूम आपका इस पोजीशन में रहे, मतलब आपका उसमें आवाज़ साउंड आए ना। तो मीडिया वॉल्यूम को चेक कर लेना, अगर वो डिसेबल है तो इसे बढ़ा के आप इनेबल कर लेना। ठीक है। फ़ोन में अगर आपका रिंगटोन तेज नहीं आ रहा, स्लो आ रहा है, तो आप रिंगटोन का वॉल्यूम यहाँ से बढ़ा सकते हो। तीसरा, नोटिफिकेशन साउंड अगर आपका बहुत कम आ रहा है तो नोटिफिकेशन साउंड आप यहाँ से घटा बढ़ा सकते हो। चौथा, अलार्म वॉल्यूम। अलार्म आपने लगा रखा है लेकिन उसको वॉल्यूम साउंड आवाज़ नहीं आ रहा, तो अलार्म का वॉल्यूम आप यहाँ से घटा बढ़ा सकते हो। ठीक है। तो ये चारों सेटिंग आप एक बार चेक कर लेना आपके फ़ोन में इनेबल है या नहीं। अगर आपके इनेबल है तो साउंड प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी। इसके बाद एक ऑप्शन आपको यहाँ पे नीचे दिख जाएगा, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यूज़ वॉल्यूम बटन्स और टू एडजस्ट। यहाँ पे आप जैसे करोगे तो आप बटन को एडजस्ट कर सकते हो, मीडिया में रखना है या रिंगटोन में रखना है। ठीक है। आप यहाँ से क्या करना है, यहाँ पे और कुछ ज़्यादा कुछ है नहीं। इसके बाद आप रिंगटोन में भी आप चेक कर लेना, सिम 1 रिंगटोन में आपने कौन सा रखा हुआ है और सिम 2 में आपने कौन सा रिंगटोन रखा हुआ है। हो सकता है रिंगटोन में आपने कुछ ऐसा म्यूट कर रखा हो जो आवाज़ ही नहीं आ रहा हो, साउंड ही नहीं आ रहा हो। ठीक है। तो ये आप चेक कर लेना है। इन सारे को चेक करने के बाद यहाँ पे जितने भी आपका चार्जिंग साउंड सेटिंग है या टच साउंड सेटिंग है, स्क्रीन कैप्चर टोन है, ये सारे को इनेबल कर लेना ताकि आपको फ़ोन में एक एक चीज़ का आपको अच्छे से साउंड आवाज़ सुनाई दे। ठीक है। इसके बाद भी अगर प्रॉब्लम दूर नहीं हो रही तो आप एक बार फ़ोन में अपडेट चेक कर लेना। अपडेट कैसे चेक करना है, सेटिंग वाले ऑप्शन में आ जाना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाया देगा सिस्टम अपडेट का। या तो सिस्टम अपडेट होगा आपके फ़ोन में या तो फिर अबाउट फ़ोन का ऑप्शन होगा। ठीक है। सिस्टम अपडेट में आप क्लिक कर लेना और यहाँ पे आपको चेक कर लेना कोई अपडेट तो नहीं आया। अगर कोई अपडेट आया हो तो उसे 100% अपडेट कर लेना, क्योंकि अपडेट करने से क्या होता है, काफ़ी सारी प्रॉब्लम, काफ़ी सारी सेटिंग्स उसमें चेंज होती रहती है, जिससे आपको आगे कभी भी इन फ्यूचर दिक्कत नहीं पड़ेगी। ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन में साउंड का, वॉल्यूम का जो मतलब वो है वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो बड़े ही आसानी से, अगर आपको फ़ोन में साउंड या आवाज़ नहीं आ रहा है तो। इसके बावजूद भी अगर कुछ और दिक्कत आ रही है तो आप फ़ोन को एक बार यहाँ पे स्पीकर थोड़ा साफ़ कर लेना। स्पीकर को कई बार क्या होता है कि स्पीकर से आवाज़ नहीं आ पाती। दूसरा क्या है कि अगर आपको फ़ोन का थोड़ा और भी दिक्कत आ रही है तो फ़ोन को आप लॉन्ग प्रेस करके यहाँ पे रीस्टार्ट ज़रूर कर लेना, क्योंकि रीस्टार्ट करने से काफ़ी सारी इंटरनेट प्रॉब्लम होती है जो सॉल्व आउट हो जाती है। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पे डेली टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियो आपके लिए लेके आता रहता हूँ।